हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ग्लाइकोडीन एक्सपीटी सिरप के बारे में, जो कि खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। आइए हम इसके इस्तेमाल के बारे में जानते हैं, क्या क्या इसके यूसेस हैं और क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। सबसे पहले एमआरपी की बात करें तो 119 रुपये की एमआरपी है। यह 100 ml में आता है और इसके इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है। और इसके अलावा गले में खराश हो, जुकाम हो या छींके आ रहे हों तो इस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका रेस्पॉन्स बहुत ही अच्छा है दोस्तों। डोसेस के बारे में जान लेते हैं। एक एक चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं।